लोग मुंबई के क्षेत्र में ठाणे डिस्ट्रिक्ट में डोम एक कनेक्शन है त्याला 3-3 ओलं मारता आणि भाड्याने पाणी देतात। इस वक्त हम लोग मुंबई के बांद्रा ईस्ट में हैं। स्कूल के छात्रों के लिए फाइट बैक एसोसिएशन ने तो पहल की है, लेकिन सरकारी अधिकारी कब पहल करेंगे? उसकी तकलीफ होती, सांस लेने को नहीं होता। आवाज आपकी। नमस्कार, स्वागत है आप सबका आवाज आपकी में आज हम मौजूद हैं खारघर सेक्टर 12 में, जहां से आज हम लोगों की राय जानेंगे। क्या कुछ उनके जहन में सवाल है उस पर भी चर्चा करेंगे, क्योंकि जिस तरीके से एट्रोसिटी एक्ट को लेकर अब मोर्चे शुरू किए गए हैं, महामोर्चा निकाला जा रहा है एट्रोसिटी बचाओ को लेकर, और जिस तरीके से मराठा आरक्षण के मुद्दे को लेकर जगह जगह मुख्य मोर्चा निकाला जा रहा है। दोनों अगर बात की जाए तो मराठा समाज और दलित समाज दोनों तरफ से अब जहां एक तरफ एट्रोसिटी बचाओ की बात की जा रही है तो दूसरी तरफ मराठा आरक्षण की बात की जा रही है, जिस पर आज हम चर्चा करेंगे और लोगों से जानेंगे कि आखिर उनके जहन में क्या कुछ सवाल है और क्या कुछ सुझाव है, क्या होना चाहिए। क्योंकि समाज में आज जिस तरीके से दोनों मुद्दे बड़े ही गंभीरता से जो है चर्चा का विषय बने हुए हैं, लेकिन सबसे पहले हम अपने कैमरामैन नितिन से चाहेंगे कि उन तमाम लोगों को अपने कैमरे में कैद करें जो आज हमारे साथ इस चर्चा में, इस शो में जुड़े हुए हैं, और उनसे जानेंगे कि आखिर वो क्या चाहते हैं। एट्रोसिटी एक्ट में संशोधन होना चाहिए, जहां एक तरफ अगर बात की जाए तो ये कहा जाता है कि एट्रोसिटी एक्ट कायदा जो है वो रद्द किया जाना चाहिए। लेकिन अगर हम बता दें आपको कि एट्रोसिटी एक्ट एक ऐसा एक्ट है जो दलित समाज के लिए सुरक्षा कवच का काम करता है, और उसी एक्ट को लेकर अब सवाल खड़े हुए हैं। हम लोगों से जानेंगे कि आखिर उनकी क्या राय है। सबसे पहले मैडम आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरीके से एट्रोसिटी एक्ट की हम बात करें तो अब आवाज़ उठनी शुरू हो गई है, मोर्चे निकाले जा रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे कि एट्रोसिटी एक्ट में संशोधन होना चाहिए या नहीं? अभी हम लोग देख रहे हैं इतने हज़ारों साल से जो बैकवर्ड के लोग हैं उनके ऊपर अन्याय अत्याचार हो रहा है, तो उनको जो लोग अन्याय अत्याचार कर रहे हैं उनके ऊपर उनको सज़ा मिलनी चाहिए। इसलिए कानून का निर्माण हुआ है और इसलिए एट्रोसिटी एक्ट का निर्माण हुआ है। एट्रोसिटी एक्ट का निर्माण हुआ है, लेकिन आज जिस तरीके से मराठा समाज आरक्षण के मुख्य मोर्चे की बात कर रहा है, जिस तरीके से महाराष्ट्र में अगर हम बात करें तो एक के बाद एक दलित प्रकरण हुए हैं, क्या कहना चाहेंगी कि जिस तरीके से अब उनकी मांग है कि कायदा रद्द की जाए, या आप क्या मांग रखती हैं कि सरकार को इस पर क्या संशोधन होना चाहिए, किस तरह का संशोधन होना चाहिए? एट्रोसिटी एक्ट है वो तो कभी रद्द नहीं होना चाहिए, वो तो संविधान की देन है। एट्रोसिटी एक्ट रद्द कैसा हो सकता है? और आप जो बोल रहे हैं कि मराठा, तो मराठा को भी आरक्षण मिलना चाहिए, लेकिन जो मेजॉरिटी है मेजॉरिटी के अनुसार मिलना चाहिए। मराठा लोगों में कितना मेजॉरिटी है, कितनी उनकी संख्या कितनी है, उनको मैं ऐसे नहीं बोल रही कि उनके आरक्षण मत दो, उनको भी दो, लेकिन उनका जाति का कितनी संख्या है उसके अनुसार दो। जैसे 20% रहा और आप 50% दोगे तो उसका कोई मतलब नहीं है। तो उसका इम्प्लीमेंट अच्छी से होना चाहिए। अगर किसी के ऊपर अन्याय अत्याचार होता है, वो कोई भी जात के रहे, कोई भी समाज के रहे, कोई भी धर्म के रहे, पूरा ऑल ईयर इंडिया की लेडी रहे, वो लेडी है ना, उसको न्याय मिलना चाहिए। और जिसने भी उसके ऊपर अन्याय अत्याचार किया है उसको कड़क से कड़क सजा मिलनी चाहिए। मैं तो बोलती फांसी की शिक्षा होनी चाहिए ना, फांसी की शिक्षा होनी चाहिए, उन लोगों को फांसी की शिक्षा होनी चाहिए। और जो लड़की पीड़ित है जिनके ऊपर हो रहे, आप लोग देख रहे होंगे अभी इतने साल से अभी 10,000 केसेस पेंडिंग है। 5 साल में 90% अभी तक एट्रोसिटी एक्ट में पड़े हैं, इतने सारे केसेस पेंडिंग है वहाँ पे। तो उनको न्याय कैसे मिलेगा? अगर एक आधी लेडी पीड़ित है, उसके साथ कुछ हुआ है, रेप हुआ है, अन्याय अत्याचार हुआ है, तो वो लड़की कैसे रहेगी, सम्मान के साथ कैसे जिएगी? उसको सबसे पहले गवर्नमेंट का जॉब देना चाहिए, दूसरा उसको स्थलांतर करना चाहिए, उसको अच्छे जगह देना चाहिए, अच्छे गांव में, अच्छे सिटी में भेजना चाहिए कि वो लड़की, वो लेडी या कोई भी रहे वो सम्मान से जी सके, क्योंकि वो स्त्री है। बाबा साहेब ने दिया है कि लेडी को सम्मान से जीना चाहिए। बिल्कुल, अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा जरूरी है कि आज समानता की ज़रूरत है, चाहे वो किसी धर्म का हो, किसी भी समुदाय का हो, लेकिन सबसे ज़रूरी है कि हम एक दूसरे को जाति पात का जो भेदभाव है उसको मिटाकर समाज में समानता लानी चाहिए। और भी लोग हैं, उनसे जानते हैं। मैडम, क्या कहना चाहेंगी जिस तरीके से अब संशोधन की बात की जाती है, अगर रद्द करने की बात की जाती है, मराठा समाज आरक्षण की बात करता है, हालांकि 2014 में उनको 16% जो है आरक्षण देने की बात तत्कालीन सरकार ने कहा था, क्या कहना चाहेंगे? नहीं, मुझे तो लगता है रद्द नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक्चुअली पहले से इतना जो हो रहा है, अन्याय हो रहा है ना, तो मुझे नहीं लगता कि रद्द नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल रद्द नहीं करना चाहिए, कानून ठोस बनाना चाहिए ताकि जो है लोग कहीं ना कहीं भय हो, उनके दिलो दिमाग में ये भय होना चाहिए कि अगर हम किसी प्रकार की जो है कोई भी ऐसी गुस्ताखी करते हैं, कोई भी गलती करेंगे तो हमें सजाएं मिलेगी, सज़ा होगी। और भी लोग हैं, जेंट्स हैं यहाँ पर, पुरुष भी हैं, उनसे भी जानते हैं क्या कहना चाहेंगे एट्रोसिटी एक्ट को लेकर। एट्रोसिटी एक्ट तो कभी रद्द नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये जो यहाँ का दलित और जो बहुजन समाज है उनके हाथ में एक हथियार है, जो कि यहाँ के जो दलित शोषित पीड़ित है उनके ऊपर कोई अत्याचार ना हो, तो वो कभी बंद नहीं होगा और वो हो नहीं सकता है। ये लोग ऐसा ही आपस में अफवाह फैलाते हैं, लेकिन ये इनके हाथ में, स्टेट के हाथ में भी नहीं है, ये तो पूरा सेंट्रल का कानून है और ये इनके हाथ में नहीं है। बिल्कुल, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का काम है कि कौन से कानून में संशोधन होना चाहिए, क्योंकि संविधान के जिस तरह से अलग अलग अनुच्छेद हैं, अलग अलग धाराएं हैं, उसी हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट में ये पूरा पावर होता है कि वो कौन सी कानून में कब बदलाव किया जाए, कब संशोधन किया जाए। आपसे जानना चाहेंगे जिस तरीके से एट्रोसिटी एक्ट की अगर हम बात करें और मराठा समाज जिस तरह से आरक्षण की मांग कर रहा है, क्या कहना चाहेंगे? एक तरफ मुक मोर्चा और एक तरफ अब एट्रोसिटी बचाओ मोर्चा निकालने की ज़रूरत आन पड़ी है। देखो, अभी जो मराठा समाज ने मुक मोर्चा निकाला है और ये भारतीय नागरिक होने के कारण हर एक आदमी को ये अपना अधिकार है कि वो अपनी बातें लोकशाही पद्धति से अपनी बातें रखे। और उन्होंने जो मोर्चा निकाला, कोपरडी में जो बलात्कार हुआ है एक लड़की के ऊपर, उसमें उसकी मौत हो गई है, और उस चीज़ को लेके उन्होंने मोर्चा निकाला कि वो जिन्होंने अन्य अत्याचार किया उसको एक सज़ा मिलनी चाहिए। उसमें जो आरोपी थे उसमें से कोई एक दो दलित समाज के आरोपी थे और बाकी दूसरे समाज के आरोपी थे। उस चीज़ को लेके उन्होंने अपनी आरक्षण के ऊपर और एट्रोसिटी कायदा रद्द होना चाहिए ऐसी एक मांग उठाई। उनकी मांग बिल्कुल जायज़ नहीं है, क्योंकि एट्रोसिटी कायदा जो बना हुआ है वो 1955 में जो भारतीय संविधान में अनुच्छेद 17 के अनुसार छुआछूत इस भारत देश से जो हज़ारों सालों से चल रही थी उसको जड़ से ख़त्म होना चाहिए। और उसके लिए 1950 में एट्रोसिटी एक अपना अनटचेबिलिटी प्रिवेंशन एक्ट जो 1955 में बना, उसके बाद में उसमें कुछ उसका इफ़ेक्ट नहीं हो रहा था, तो उन्होंने सिविल प्रोटेक्शन एक्ट 1955 में बनाया और उसके बाद में उसका भी इम्पैक्ट समाज पे नहीं हो रहा था। सभी पार्टी के लोग थे और सभी पार्टी के लोग साफ तौर से कहें कि सर्वदल सहमति से जो है ये पारित किया गया है। आपसे जानना चाहेंगे जिस तरीके से इन्होंने बताया कि 1955 में जो है छुआछूत के लेकर एक कानून बनाया गया, जिसको अब अगर हम बात करें 2015 में फिर से संशोधित किया जाता है, लेकिन उसी कानून को लेकर अब महाराष्ट्र में जो है ये कहा जाता है कि इसको बंद किया जाए। क्या कहना चाहेंगे? सच में देखा जाए तो आतंकवाद से मरने वाले लोग बहुत कम हैं, उतने लोग नहीं मरते, मगर एट्रोसिटी से हर रोज़ 2 लोग तो मरते ही हैं। यानी हमारे खुले आम स्वतंत्र भारत में, डेमोक्रेटिक भारत में हमारा खुले आम कत्ल किया जा रहा है। इसका कारण धार्मिक है, सामाजिक है, राजकीय है, आर्थिक है। जब तक कि इन सभी कारणों में हमारा समाज इक्वल नहीं हो पाता, तब तक के एट्रोसिटीज़ कायदा तो रहना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा सख्त होना चाहिए। बिल्कुल, ज़्यादा से ज़्यादा सख्त होना चाहिए। जिस तरीके से इन्होंने एक बड़ी बात ये कही कि एट्रोसिटी एक्ट में संशोधन होना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से आतंकवादियों के ऊपर जो धाराएं लगाई जाती हैं, उसी तरह एट्रोसिटी तहत के पाए जाने उन तमाम आरोपियों के ऊपर भी उसी तरह की कार्रवाई होनी चाहिए। तब जाकर अगर संशोधन होता है तो हम उसे संशोधन मानते हैं। और भी ऐसे ही कई और सवाल हैं और जवाब हैं, ऐसे ही चर्चाएँ जारी रहेंगी। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फ़ौरन हाजिर होते हैं। अगर कोई गाड़ी पे भी बाबा साहब का फ़ोटो लगाता है और उसको मारते हैं या गाली गलौज करते हैं कि ये पिछड़े समाज का है, इसको ये ऐसे दबाना चाहिए, तो वो आदमी अपनी इस एट्रोसिटी एक्ट से अपना हक मांग सकता है। हमारा पूरा समाज हमारा पैर पे खड़ा रहेगा, संरक्षण में रहेगा, हमको किसी एट्रोसिटी का जरूरत नहीं। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आवाज़ आपकी में। आवाज़ आपकी में आज हम चर्चा कर रहे हैं मराठा आरक्षण एट्रोसिटी एक्ट संशोधन को लेकर, और लोग बड़ी तादाद में हमारे साथ जुड़े हैं और काफ़ी अच्छा उनका जो अनुभव है, उनका जो सुझाव है वो भी काफ़ी अच्छा है। और भी लोग हैं, और भी महिलाएं हैं, बच्चे हैं, सबसे जानेंगे कि आखिर उनके मन में क्या कुछ सुझाव है और क्या कुछ सवाल है, वो आखिर क्या चाहते हैं
कि किस तरह से समाज में परिवर्तन हो। तो एक परिवर्तन की आंधी की तरह घूम रहा है मराठा आरक्षण और एट्रोसिटी एक्ट संशोधन। आपसे जानना चाहेंगे बेटा, क्या नाम है आपका? अंकिता अड़सुए। अंकिता, जानना चाहेंगे कि एट्रोसिटी के बारे में आपको पता है? हाँ सर, पता है। क्या है एट्रोसिटी एक्ट, क्या है? जो सालों से हमारे ऊपर, जो दलितों के ऊपर जो अत्याचार होते जा रहा है, तो उनके खिलाफ बाबा साहब ने जो कानून बनाया है उसे बोलते हैं एट्रोसिटी एक्ट। आपको ये पता होगा कि आज जिस तरीके से संशोधन की बात की जा रही है, आपको क्या लगता है कि एट्रोसिटी एक्ट में संशोधन होना चाहिए? हाँ सर, होना चाहिए, क्योंकि आज भी हम लोग 2 दिन पहले की बात है कि 2 दिन पहले भी 2 जन के ऊपर सिर्फ बाबा साहब अम्बेडकर का जो गाड़ी पे उनका फ़ोटो था कि जातिवादी लोगों ने उन लोग को मारा, बहुत बुरी तरह से उनको पीटा। इसके वजह से मुझे लगता है कि ये जो एट्रोसिटी एक्ट है ना, और कठोर होना चाहिए, और जो भी ये जातिवादी लोग, जो भी ये गुंडे लोग जो करते हैं ना, उनके खिलाफ और कठोर होना चाहिए। बिल्कुल, और भी कठोर होना चाहिए। आपसे जानना चाहेंगे मैडम, क्या कहना चाहेंगे एट्रोसिटी एक्ट को लेकर? एट्रोसिटी एक्ट ये ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि गांव के साइड में जो अन्याय अत्याचार गरीबों पे, पिछड़े समाज पे जो होता है, उनके लिए एक ये सुरक्षा कवच है। इससे हमको एक आधार मिलता है कि हम अपने हक के लिए पुलिस के सामने जाके अपने न्याय की मांग कर सकें। अगर कोई गाड़ी पे भी बाबा साहब का फ़ोटो लगाता है और उसको मारते हैं या गाली गलौज करते हैं कि ये पिछड़े समाज का है, इसको ये ऐसे दबाना चाहिए, तो वो आदमी अपनी इस एट्रोसिटी एक्ट से अपना हक मांग सकता है। उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि उसको ये सुरक्षा कवच मिलना चाहिए। बिल्कुल, ये सुरक्षा कवच मिलना चाहिए। आपसे जानना चाहेंगे मैडम, क्या कुछ सुझाव देना चाहेंगी, क्या होना चाहिए? आगे आइए। ये एट्रोसिटी एक्ट जो है, जो और सख्त करना चाहिए, सब लॉज जो है सख्त करना चाहिए। लेकिन पुलिस केस होती है, सब होता है, लेकिन किसी को न्याय नहीं मिलता। 15-15 साल तक वो केसेस चलती है। आज तक जितने भी केसेस देखे, स्टार्टिंग में बहुत कुछ हो जाता है, तो वो अगर कड़क कायदा करेंगे तो उनको जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी न्याय मिलना चाहिए। बिल्कुल, न्याय मिलना चाहिए। बहुत बड़ा सवाल है कि एट्रोसिटी एक्ट लगता तो है, अगर मामला दर्ज होता है, लेकिन उस पीड़िता को क्या न्याय मिल पाता है, ये भी सवाल है। आपसे जानना चाहेंगे, आप महिला जागरूकता अभियान और एक संस्था भी चलाती हो महिलाओं के समर्थन को लेकर, जिस तरीके से उन्होंने कहा कि न्याय नहीं मिल पाता, आखिर क्या वजह मानती हैं? न्याय इसलिए नहीं मिल पाता क्योंकि सब लोग देखते हैं, हम लोग अभी तक की हिस्ट्री देखिए आप, वो लोग सोचते हैं कभी भी अन्य अत्याचार हुआ तो सोचते हैं ये लोग गरीब है, इनकी कोई मेजॉरिटी नहीं है, इनका कोई वालिक नहीं है, तो वो लोग सोचते हैं अगर हम इनके ऊपर अन्य अत्याचार कितना भी करो तो ये लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, और उनको दबाते हैं, उनके ऊपर दबाव आनते हैं। तो ये दबाव लाना नहीं चाहिए। तो उनको समझना चाहिए कि संविधान में बाबा साहब जो देन है बाबा साहब एट्रोसिटी एक्ट की, तो उनके ऊपर लागू होना चाहिए, और जो भी अन्य अत्याचार करते हैं तो उनको कड़ी से कड़ी शिक्षा देनी चाहिए। कानून की बात करें, एक तरफ जहां सरकार ये कहती है महिला सुरक्षा को लेकर कड़े कानून बनाए जाते हैं, एट्रोसिटी एक्ट में संशोधन होता है, उसे भी कठोर बनाने की बात कही जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों के जो जहन में सवाल है कि आखिर न्याय कब मिलेगा। जो भी लोग हैं जो इससे पीड़ित हैं उनको न्याय कब मिलेगा, क्योंकि न्याय नहीं मिलता है तो कहीं ना कहीं वो तमाम लोग जिनके साथ ये हादसे होते हैं, जिनके साथ दुर्घटनाएं होती हैं, वो कहीं ना कहीं मानसिक रूप से टूट जाते हैं कि हमें न्याय नहीं मिल पाएगा, हम दर बदर की ठोकरें कब तक खाएंगे। अगर हम बात करें कोपरडी की, बात करें खैरलांजी की, बात करें नासिक की, जिस तरीके से हुई, एक के बाद एक तमाम ऐसी घटनाएं सामने आई हैं, लेकिन एट्रोसिटी एक्ट की जिस तरीके से अब संशोधन की बात, कायदा रद्द करने की बात की जाती है, तो आपको नहीं लगता कि इतने साल हो गए, 89 से अगर हम बात करें 1989 से ये कायदा आया हुआ है, अब तक कितने मामलों में ऐसे न्याय मिल पाया? आपको लगता है कि अब न्याय मिलता है? नहीं जी, अभी तक तो न्याय नहीं मिल रहा है। हम लोगों तो सब दबा के रखे। जो एट्रोसिटी है वो तो हमारा कवच है लेडीज़ लोगों का। ये तो पूरा नासिक में देखिए अभी कितना ये हो गया है, सब बौद्ध लोगों के गाड़ियों पे कांच पे पूरा तोड़ा है। ये सब हमारे ऊपर ये दबाव डालते हैं सर, इसलिए एट्रोसिटी तो नहीं रद्द होना चाहिए और सख्त होना चाहिए, ज़्यादा तो ज़्यादा सख्त होना चाहिए। आपसे जानना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगी महिला सुरक्षा की अगर हम बात करें तो कितना सुरक्षित महसूस करती हैं आज आपको? मैं बिल्कुल भी सुरक्षित महसूस नहीं करती हूँ, और मुझे ये जानना है कि एट्रोसिटी एक्ट कायदा जो है उनको क्यों मतलब बंद करना है, मतलब क्यों उनको नहीं चाहिए? ये जो बाबा साहब ने हमारे लिए बनाया, कुछ सोच के बनाया होगा ना। अभी वो जो भी कर रहे हैं वो ऐसे ही कर रहे हैं, उनको डर लगता है, और कितने सारे केस पेंडिंग पड़े हैं, अभी तक कुछ हुआ ही नहीं है।
तो उसमें तो मैं चाहती हूँ कि और जितना कड़क कर सकते करना चाहिए। बिल्कुल, जितनी कठोर होनी चाहिए उतनी कठोरता लानी चाहिए, क्योंकि लोगों की जो जहन में सवाल है, उन्होंने एक बड़ा सवाल खड़ा किया कि आखिर मराठा समाज या जो भी लोग हैं आज एट्रोसिटी बंद करने की बात कर रहे हैं, एट्रोसिटी संशोधन की बात कर रहे हैं, आखिर वो क्यों कर रहे हैं, ये सवाल भी है। हम और भी लोगों से जानेंगे, आपसे जानना चाहेंगे जिस तरीके से उन्होंने कहा कि क्या वजह है, क्यों वो एट्रोसिटी एक्ट की बंद करने की, कायदा रद्द करने की मांग कर रहे हैं। आपको क्या लगता है किस वजह से मांग कर रहे हैं? वो कितना भी चाहे बंद करना चाहते हैं, लेकिन हम बंद करके नहीं देंगे, क्योंकि वो सोचते हैं हम एक मराठा लाख मराठा। हम बोलते हैं तुम देखो आके से हम आए लाखों से, ये हिसाब से हम लोग रहेंगे। क्योंकि बाबा साहब ने हमको यही सिखाया है, जो छोटा पौधा रहता है उसको प्रोटेक्शन के लिए, संरक्षण के लिए एक छोटा कंपाउंड करता है। वो जब खुद बड़ा होएगा उसको कंपाउंड की ज़रूरत नहीं। जब तक हमारा पूरा समाज हमारा पैर पे खड़ा रहेगा, संरक्षण में रहेगा, हमको किसी अट्रॉसिटी का ज़रूरत नहीं। तो इसी के लिए बाबा साहब ने बोला है कि इटर्निटी, फैटर्निटी और इक्वलिटी ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट दिया है। वो पूरा 100% राइट हमको जब तक नहीं मिलता है तब तक हम लोग एक्टरशिप बंद करने के नहीं देंगे। बिल्कुल बंद करने नहीं देंगे, लेकिन इन्होंने एक बड़ा सवाल ये भी कहा कि जब हम एकता के साथ होंगे, जब हम एकजुट होंगे, तो शायद हमारे खिलाफ कोई आवाज़ उठाने से एक बार जरूर डरेगा। जिस तरीके से मुक्ति मोर्चे की अगर हम बात करें तो लाखों की संख्या में मराठा समाज के लोग जो है अपने हक की लड़ाई, आरक्षण की मांग को लेकर सड़क पर उतरे। लेकिन शायद ये भी बताना ज़रूरी है, क्योंकि जब संविधान बनाया जा रहा था तो उस दौरान बाबा साहब अम्बेडकर ने ये कहा था कि आपके आरक्षण का भी हम प्रतिशत रखते हैं। तो लेकिन उस दौरान ये कहा गया था कि हमें आरक्षण की ज़रूरत नहीं है। सरकार जब 2014 में इस आरक्षण की घोषणा की थी, उस दौरान कोर्ट ने कई ऐसे पहलुओं को देखते हुए इस पर रोक लगाई थी। अब देखने वाली बात यह होगी कि नई सरकार जो है वो इस आरक्षण को कितने प्रतिशत देती है। लेकिन जिस तरीके से आज मामला है एट्रोसिटी एक्ट के संशोधन और रद्द करने की मांग को लेकर, तमाम लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हम उनसे चर्चा करेंगे। आपसे जानना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगी? एट्रोसिटी एक्ट बंद करने का सवाल ही नहीं उठता है, उल्टा वो और कठोर करना चाहिए। अभी जो कोपरडी में हुआ, खैरलांजी में हुआ, तो क्या फ़र्क है उसमें? वो भी हमारी बहन थी, ये भी हमारी बहन है। और अत्याचार जो होते हैं वो SC ST पे ही ज़्यादा होते हैं। और जो ये केसेस चलते हैं वो जल्द न्यायगति में चलनी चाहिए और 2 महीने के अंदर उनको सज़ा मिलनी चाहिए। जो कि तारीख पे तारीख चलती है, ये सब बंद होना चाहिए। अगर बात की जाए तो साफ तौर से जो भी प्रकरण होते हैं, जो भी मामले होते हैं, गुनाह अगर दाखिल किया जाता है उसको फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाया जाए, ताकि जल्द से जल्द पीड़िता को न्याय मिल सके। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फ़ौरन हाजिर होते हैं। कि जो लोग ऐसा बोलते हैं कि एक्ट बंद होना चाहिए, शायद उन्होंने वो अच्छे से पढ़ा नहीं है और उसका सर्च नहीं किया है। क्योंकि जो लोग अच्छे से सर्च करेंगे तो उनको तुरंत पता चलेगा कि वो एक्ट क्या है। ऐसे बहुत सारे एक्ट है कि लोगों को पता नहीं है, फिर भी एक लोग बोलेगा तो दूसरा बोलता है एक्ट बंद करो। लेकिन सच थोड़ा जानने की कोशिश करनी चाहिए। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आवाज़ आपकी में। आपसे जानना चाहेंगे कि आरक्षण की जिस तरह से मांग की जा रही, क्या कहना चाहेंगे? मैं तो सबसे पहले ये जो मराठा लोग हैं उनका अभिनंदन करूंगा कि वो इतने सालों के बाद जाग गए हैं। और मैं हम सब लोग उनके साथ हैं। उन लोगों ने भी थोड़ा सोचना चाहिए कि आरक्षण मांगने की नौबत उनके ऊपर क्यों आई। आज़ादी के बाद से लेके यहाँ का पूरा पॉलिटिशियन, शिक्षण संस्था, कॉलेजेस, एजुकेशन, जो भी डिपार्टमेंट किधर भी देखो सब उनके हाथ में, अभी तक पावर उनके ही हाथ में थी। तो आज उनके सब ये क्यों आई, उनके ऊपर ये मांगने की नौबत क्यों आई, इसका उन्होंने भी थोड़ा सोचना चाहिए। अभी यहाँ के जो ब्राह्मण लोग हैं उनकी संख्या 3% है, लेकिन यहाँ का जो पूरा सिस्टम है वो पूरा उनके हाथ में है। तो हम लोगों का और मराठा बांधवों को हम लोग ये अपील करते हैं कि उन्होंने भी अपनी जाति की संख्या के आधार पे आरक्षण मांगना चाहिए। यानी ये कहा जाए, आपका कहना है कि आरक्षण मिलना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं मेजॉरिटी और कैटेगरी के हिसाब से मिलना चाहिए। आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरीके से इन्होंने कहा मेजॉरिटी और कैटेगरी के हिसाब से ही आरक्षण मिलना चाहिए, क्या कहना चाहेंगे?
भारत में लोकशाही है, डेमोक्रेटिक सिस्टम है और हर एक तबके के लोगों का इन्वॉल्वमेंट, पार्टिसिपेशन एक गवर्नेंस में होना चाहिए। ना कि एक तबके के लोग ही सारा एडमिनिस्ट्रेशन संभाले है, सारा जुडिशरी उनके पास में है, सारा मंत्रालय उनके पास में है, ऐसा ना हो। ताकि हर एक जो भारत के जो नागरिक है, जो समूह है, उनका प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए। ये रिजर्वेशन की बात है, या रिजर्वेशन एक व्यक्ति को रिजर्वेशन नहीं दिया है, तो रिजर्वेशन के माध्यम से जो समूह के लोग हैं उनका सरकार में, पॉलिटिशियन में और गवर्नर्स में उनका पार्टिसिपेशन होना चाहिए। जहाँ तक बात रही मराठा कम्युनिटी की, तो मराठा कम्युनिटी जो महाराष्ट्र में बड़ी संख्या में 30% के लोग आसपास में इनकी तादाद है, और इनको हम देखते हैं कि महाराष्ट्र में काफ़ी पॉलिटिशियन में और गवर्नर्स में उनका ऑलरेडी पार्टिसिपेशन है। एजुकेशन में शायद ये कमज़ोर हुए होंगे, ताकि वो और उनको ऐसा चाहिए, अभी लगता है उनको कि हमको भी रिजर्वेशन मिलना चाहिए। जो बात उन्होंने एक सवाल खड़ा किया था कि आखिर उनको ऐसा क्यों लगा कि उन्होंने ये डिमांड की कि एट्रोसिटी एक्ट रद्द होना चाहिए। अभी देखो, ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा कि एट्रोसिटी, जैसे ये बात उठी थी कि पाथर्डी में जो एक लड़की का बलात्कार हुआ था और उसकी हत्या हुई थी, उस चीज़ को लेके उन्होंने उस जैसे दिल्ली में निर्भया कांड हुआ था, उसमें ये था कि भाई जिन्होंने ये बलात्कार किया उसको फांसी की सज़ा मिलनी चाहिए। हम भी यही चाहते हैं कि जिन्होंने अत्याचार किया उसको फांसी की सज़ा मिलनी चाहिए। ये डिमांड छोड़ के उन्होंने एट्रोसिटी के ऊपर वो लाया है कि भाई, क्योंकि जो उसमें जो विक्टिम्स थे उसमें एक दो दलित कम्युनिटी के लोग थे, जिसमें बुद्धिस्ट लोग नहीं थे, फिर भी उन्होंने ये डिमांड, उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने सीधा एट्रोसिटी के ऊपर अटैक किया कि एट्रोसिटी कायदा रद्द होना चाहिए। हम देखते हैं कि महाराष्ट्र की बात करें तो अभी जितने भी अन्य अत्याचार एट्रोसिटी एक्ट होते हैं, जिस एरिया में अपर कम्युनिटी के लोग जितनी संख्या है, हमने अभी RTI के एक्ट से जो डाटा निकाला है उसमें हम देखते हैं कि 80% लोग ये मराठा कम्युनिटी के लोग हैं, जिसके ऊपर एट्रोसिटी के गुने दाखिल हुए हैं। बिल्कुल, यानी अगर बात की जाए तो एट्रोसिटी के जो गुनाह दाखिल हुए हैं वो सबसे ज़्यादा कहीं ना कहीं मराठा समाज के जो लोग हैं उनके ऊपर हुए हैं। आपसे जानना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे एट्रोसिटी एक्ट को लेकर? एट्रोसिटी एक्ट जो बनाया है वो फाइनेंशियली और एजुकेशनली जो बैकवर्ड थे उनके दलित वर्गों के लिए बनाया है। संविधान में बाबा साहेब ने उनके लिए कुछ ये कवच दिया है, तो ये दूसरे लोग जो है इसको रद्द करना चाहते हैं ताकि उनकी हुकूमत हमारे ऊपर रहे और हम उनके नीचे दब जाए। और ये एट्रोसिटी कायदा बनाने के बाद भी हमको न्याय नहीं मिल रहा है। एट्रोसिटी एक्ट अगर बंद हो गया तो मुझे नहीं लगता है कि घर घर में मुर्दे पड़ेंगे। आज एक दिन तो भी गैप होता होगा, बलात्कार कम होते होंगे, लेकिन तो एट्रोसिटी एक्ट बंद हो गया तो घर घर में मुर्दे पड़ेंगे, घर घर में बलात्कार होंगे। इसलिए एट्रोसिटी एक्ट बिल्कुल भी बंद नहीं होना चाहिए। एट्रोसिटी एक्ट चाहिए, क्योंकि वो कायदा है, फिर भी हम लोगों को न्याय नहीं मिलता है। तो एट्रोसिटी एक्ट बंद होगा तो क्या होगा? कि एट्रोसिटी बंद होगा तो क्या होगा, आपको क्या लगता है? तो मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग ऐसा बोलते हैं कि एक्ट बंद होना चाहिए, शायद उन्होंने वो अच्छे से पढ़ा नहीं है और उसका सर्च नहीं किया है। क्योंकि जो लोग अच्छे से सर्च करेंगे तो उनको तुरंत पता चलेगा कि वो एक्ट क्या है। ऐसे बहुत सारे एक्ट है कि लोगों को पता नहीं है, फिर भी एक लोग बोलेगा तो दूसरा बोलता है एक्ट बंद करो। लेकिन सच थोड़ा जानने की कोशिश करनी चाहिए। आपसे जानना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगी माता जी, जिस तरीके से आज एट्रोसिटी की बात की जाए, यहाँ पर लोगों ने बताया कि न्याय नहीं मिल पाता है। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि लोग इसलिए एट्रोसिटी बंद कराना चाहते हैं ताकि हम उनके नीचे दबे रहें। बिल्कुल सही बात है, ये एट्रोसिटी एक्ट बिल्कुल बंद होना ही नहीं चाहिए। और जो मतलब केसेस होती है, जो पुलिस स्टेशन में जाते हैं दर्ज कराने के लिए, रिपोर्ट देने के लिए, जो अदर कास्ट के जो पुलिस लोग रहते हैं वो लेते नहीं हैं, उनकी रिपोर्ट नहीं लेते, उनको बिठा के रखते, उनको मार दे कि तुम ही गलत होगे, तुम ही होगे, इसीलिए उनको उनकी केसेस नहीं लेते और 2-2 घंटे 2-2 दिन ऐसे बिठा के रखते हैं। तो इसीलिए एट्रोसिटी एक्ट कभी बंद होना नहीं चाहिए, कभी बंद नहीं होना चाहिए। आपसे जानना चाहेंगे, क्या कहना चाहोगी आप? जिस तरीके से एट्रोसिटी की बातें आपने सुनी, तमाम लोगों ने कहा, क्या कहना चाहती हैं आप? खुद पढ़े लिखे हो, अगर बात करें तो एट्रोसिटी एक्ट के बारे में आपको पता है? हां, एट्रोसिटी ॲक्ट हा रद्द झालाच नाही पाहिजे, कारण की ते लोक मागणी करतायत की रद्द झाला पाहिजे, रद्द झाला पाहिजे. का मागणी करतायत? तर त्यांना भीती आहे की एट्रोसिटी ॲक्ट हा अजून कडक झाला तर त्यांची सगळी कामं बंद होतील, तिथेच राहतील. त्यामुळे ते लोक मागणी करतायत की एट्रोसिटी ॲक्ट हा रद्द झाला पाहिजे. त्यांचे सगळं बंद होईल आणि जे गुन्हे करतायत वगैरे ते सगळे तिथेच थांबले जातील. एट्रोसिटी ॲक्ट हा अजून कडक झाला
तर सगळ्यांनाच त्याचा फायदा होईल आणि सगळेच जण एकदम आनंदात राहू शकतात, असं तर माझं तर म्हणणं आहे। बिल्कुल, अगर एट्रोसिटी एक्ट में कठोर हुआ और कायदे में जो है संशोधन किया जाता है, उसको और कठोर बनाया जाता है, तो जो दलित समाज का एक सुरक्षा कवच कहा जाता है, तो शायद उस समाज के लिए और भी जो है लोगों की एक शुभ चिंता अगर बात करें तो वो लोग और भी सुखी रह सकते हैं। आखिरी में जानना चाहेंगे महिला सुरक्षा की अगर हम बात करें, आप लगातार महिलाओं के लिए काम करती हो, महिला सुरक्षा को अगर महाराष्ट्र में बात करें तो महिलाएं कितनी सुरक्षित महसूस करती हैं आपके हिसाब से? मुझे नहीं लगता महिलाएं सुरक्षित महसूस करती है करके, क्योंकि महिला जहाँ भी जाती है, आप लोग देख रहे हैं, चाहे ट्रेन में जाए चाहे बस में जाए, महिला सुरक्षित नहीं होती। बिल्कुल, जिस तरीके से हमने बात की महिला सुरक्षा को लेकर, साफ तौर से आज भी अगर महाराष्ट्र में हम बात करें तो इनका साफ तौर से कहना है कि महिलाएं आज भी सुरक्षित नहीं हैं। एट्रोसिटी एक्ट बंद नहीं होना चाहिए, संशोधन के लिए होना चाहिए, लेकिन संशोधन इस तरह से हो कि ताकि उसमें और भी कानून जो है उसके कठोर किए जाएं, जो भी उसके दोषी हो उनको फास्ट ट्रैक कोर्ट में जो है सुनवाई की जाए, ताकि जो इसकी पीड़िता हैं, जो इसके जो है पीड़ित हैं, उनको न्याय मिल सके। आरक्षण मिलना चाहिए, लेकिन मेजॉरिटी और कैटेगरी के हिसाब से मिलना चाहिए। इन तमाम लोगों का जो कहना था कि जिस तरीके से पूरे अगर हम बात करें तो ओवरऑल इस पूरी चर्चा में, इस पूरे शो में साफ तौर से लोगों का कहना है कि सबको एक समान, जाति पात का भेदभाव खत्म कर एक समान अगर हम रहेंगे तो हमारा समाज परिवर्तन की दिशा में और विकास की दिशा में आगे बढ़ेगा। आज के लिए बस इतना ही, कल मिलेंगे किसी अन्य इलाके में अन्य समस्या के साथ। तब तक मुझे और मेरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।